नमस्कार। आपका हेल्थ एंड मेडिसिन चैनल में स्वागत है। जैसा मैं पिछली वीडियो से कंटिन्यूस कर रहा था, कोल्ड एंड कफ, जुकाम खांसी, मेरा ये अपना सब्जेक्ट है। मुझे इस पर 100% कॉन्फिडेंस है और थोड़ा बहुत रह भी गया है तो कोई बात नहीं। 100 में से 99 मार्क्स आ जाएं तो हम 100% लिखेंगे। और मैं इस पर काफ़ी लेक्चर दे चुका हूँ पिछली वाली वीडियो में। अभी मैं आपको एक्सरसाइज करूँगा कि क्यों जुकाम खांसी ना हो। इसका रीज़न क्या है कि हम जो डेली काम करते हैं ना, ऑफिस में करते हैं, एसी में करते हैं, कहीं करते हैं, तो वातावरण के और घर के बाहर के जो कीटाणु हैं, जो वायरस है या जो टॉक्सिन्स हैं, थ्रू नोज और माउथ और थ्रू फूड कैसे हमारे शरीर में घुस जाते हैं। और ये जो है 80 to 90% इफेक्ट करता है लंग्स को। इसको हम अगर डेली की डेली निकाल दें, मिनिमम 2 टाइम्स इन ए डे, इवन 3 टाइम्स निकाल दें तो और मच बेटर। और कब निकालें? खाली पेट। खाली पेट निकालें, भरे पेट। और कैसे निकालें? आराम से, धीरे धीरे। कपाल भाती तो बहुत स्ट्रॉन्ग एक्सरसाइज है, वो यंग आदमी के लिए है। उसको थोड़ा एक्सीलेटेड करने से थोड़ा प्रॉब्लम भी आ जाती है। एक तो बीपी डेवलप हो जाता है और कभी कभी हार्म भी कर देता है। मैं कोई ऐसी एक्सरसाइज नहीं बताता हूँ जो बॉडी को नुकसान करे। इसको आप थोड़े से रेट में कीजिए, स्लो कीजिए। और दोनों दोनों नोस्ट्रल से भी कर सकते हैं, या पेट लगेगा बहुत मामूली हो, हिल रहा है। पर इससे जुकाम ठीक नहीं होगा। वी हैव टू गो डीप इन जुकाम। जो कीटाणु भीतर घुस गया उसको निकाल के लाना है। और हमारी एक नोस्ट्रल बंद है और एक चल रही है, तो दूसरी नोस्ट्रल में फंसा रह जाएगा वो टॉक्सिन, या कहिए या वायरस कहिए, कुछ भी कहिए। तो इसको मेक इट श्योर कि 100% आउट है। अब इसको वन वाइज नोस्ट्रल करेंगे, वन नोस्ट्रल एंड अनदर नोस्ट्रल। मैं आपको डेमो दूंगा। स्लो करें क्योंकि बहुत देर तक करना है आपको, 4-4, 6-6 मिनट करना है। और फिर भी जा रहे तो 8-10 मिनट करना है, पर नॉट मोर देन दैट। दिन में 3 बार करना है। ये आपको करना है 2-3 बार। और आप थक गए, आप आराम से बैठ। कोई आपकी चेकिंग थोड़ा हो रहा है, एग्जाम पास थोड़ा कर रहे हैं आप। जैसे मैं फ्रीली बात कर रहा हूँ, आप भी फ्रीली इसे कीजिए। अजमा यही बात है। और एक नहीं, 10-15 साल की पुरानी बात कीजिए आप। और ये आपको थायराइड में हेल्प करता है। थायराइड गले के आवाज की नली, वॉइस कॉर्ड के चारों तरफ लिपटा रहता है इस तरह से। और जब वो प्रॉपर काम नहीं करता है तो आपकी आवाज बदल जाएगी। आप मोटे हो सकते हैं, पतले हो सकते हैं, और बहुत चीजें, वीकनेस आ सकती है, काफी बॉडी में चेंज आ जाते हैं। आप इसे करते रहेंगे, थायराइड होगा ही नहीं। अगर हो गया है तो खत्म हो जाएगा। बट मेडिसिन नॉट रिक्वायर्ड, मेडिसिन नॉट रिक्वायर्ड एट ऑल। मैं इसी सिस्टम में, मैं अपने सिस्टम में मेडिसिन को लेकर नहीं चला हूं, बिकॉज आई एम नॉट ए डॉक्टर। प्रकृति को निर्भर रहता हूं। हमारी बॉडी में क्वालिटी है। हमारी बॉडी, फिजिकल बॉडी, मेडिसिन मैन्युफैक्चर करती है इन एडिक्वेट अमाउंट, एडिक्वेट क्वांटिटी डेवलप कर लेती है बाय एक्सरसाइज। और मुझे याद आ गया अचानक ही, ये कर सकते हैं, वॉकिंग डेली कीजिए आप। चाहे कोई दवा बीमारी है तो नहीं, वॉकिंग कीजिए। वॉकिंग इज ए वेरी यूजफुल टू मेंटेन एंड डेवलप द हार्ट। हार्ट के लिए वॉकिंग भगवान। और ही बहुत सी चीजें काफी हम डेली करते रहेंगे। और जो टेलीफोन मुझे पूछता है, मैं उसको अपना एक अच्छा फ्रेंड समझता हूँ, क्लोजेस्ट फ्रेंड। मुझे ये नहीं कि टेलीफोन पे आप कीजिए, मेरी प्रशंसा कीजिए, नहीं। ही इज गिविंग गुड आउटपुट। वो बता रहा है मेरे से कि सर आपका आउटपुट सही है। और कई ने एक्स्ट्रा किया है, कभी कुछ है, बाहर से फोन आते हैं, बाहर से कमेंट्स आते हैं कि अंग्रेजी को ट्रांसलेट कीजिए।
यहाँ से आते हैं जी, आप हार्ड लैंग्वेज यूज करते हैं जो हम समझ नहीं पाते हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ अंग्रेजी बोलूँ, हिंदी बोलूँ, क्योंकि बाहर वालों को तो वो है, इसलिए मैं थोड़ा सा मिक्स लैंग्वेज यूज करता हूँ। और कोई मुझे कहेगा तो मैं रिपीट कर सकता हूँ। मैंने अब ये एक्सरसाइज किसी फ्रेंड की वजह से आपको रिपीट की है, पहले भी कई बार बना चुका हूँ और जरूरत होगी तो फिर बना दूंगा। आज के लिए इतना, एंड थैंक यू एंड नमस्कार।